नमस्कार दोस्तों, हिंदी मसाला चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि काली मिर्च और मिश्री से आपको खांसी कैसे ठीक होएगी। आपने हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, जिससे कि हमारी अच्छी वीडियो आपके पास जल्द से जल्द आ जाए। आपको 5 काली मिर्च लेनी है और उसमें थोड़ी मिश्री लेनी है। दोनों को पीस कर उसे पाउडर बनाकर दोनों को एक जगह मिक्स करना है। मिक्स करके उसमें थोड़ा सा घी लगाना है, जिससे कि घी इतना लेना है कि जिससे में एक जगह मिक्स हो जाए दोनों चीज़। और उसकी आपको छोटी छोटी गोलियां बनानी है। गोलियां बनाकर उसकी आपको दिन में 3 से 4 बार सेवन करने के बाद आपको 10 मिनट तक उसके ऊपर पानी नहीं पीना है। और इससे आपकी खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा और आपके गले में जो खराश हो जाती है उससे भी बहुत आराम मिलेगा आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं आपको नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।